अशोक सर शुरू कर सकते हैं। कैलाश कैलाश जी शुरू कर सकते हैं। अशोक सर का शायद कुछ नेटवर्क प्रॉब्लम हो गया, तो जो बच्चा शुरू करेगा। यस सर, यस सर। रमा दीदी स्टार्ट करिए। रमा जी, स्पीक मैके की ग्रेट मास्टर सीरीज में आज जो भी यहाँ महानुभाव जुड़े हैं उन सबका स्वागत, दीदी के चरणों में प्रणाम। और स्पीक मैके को तो हमेशा साधुवाद है, हम एक छोटा सा हिस्सा है उसका। तो बहुत समय को आगे नहीं बढ़ाते हुए मैं अवनी बिरला से चाहूंगी कि वे आज ग्रेट मास्टर सीरीज में दीदी के गुरुजी और नृत्याचार्य और बहुत बड़े गुरु जिनका नाम लेना, उनके बारे में सोचना, उनके बारे में बात करना भी हमारे लिए एक आशीर्वाद के समान होता है। तो पंडित दुर्गालाल जी की स्मृति में हम ये कार्यक्रम करने जा रहे हैं। हम अपने उल्लास, अपनी भावनाओं को उनके उन्होंने जो कुछ हमें सिखाया, जो हमें दिया, उसको किस तरह से हम अपने संस्कृति को बढ़ाने में, अपने आने वाली पीढ़ी को, अपने कल्चर को सिखाने में कर पाते हैं, आज ये सुखद अनुभव हम लेंगे। तो अवनी बिरला से मेरा अनुरोध है कि वो पंडित जी का परिचय दे। थैंक यू। माय नेम इज अवनी बिरला एंड आई एम फ्रॉम रमा इंस्टीट्यूट ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट। सो टुडे आई एम गोइंग टू नरेट द बायोग्राफी ऑफ पंडित दुर्गालाल जी। Pandit Durgalal ji was born on 9 September 1948 in Mahendragarh, Rajasthan. Pandit Durgalal ji was a real gem of an artist who groomed himself through the hardships of life and spearheaded much ahead of his time. Born in a family of artists, his education in the field of art was complete with the perfect nuances of all the three aspects of music, that is Gayan, Vadan and Nartan. Amongst the various attributes that Durgalal ji was known for, it was his prowess in singing and playing of the pakhavaj with an impeccable precision that is most remembered. Durgalal ji was trained in music by his father, Pandit Omkar Lal ji, while his training in pakhavaj and tabla was under Pandit Purushottam ji of Nadwara. Being driven right from his childhood, Durgalal ji started learning Kathak from his elder brother, Pandit Devilal ji. Devilal ji doted on his younger sibling. Apart from being a guru who left no stone unturned to give his student the best of training, Devilal ji was also a father figure and huge source of inspiration to young Durga. Later, both the brothers secured a scholarship and went off to study Kathak at the Kathak Kendra in Delhi under the tutelage of Pandit Sundar Prasad ji. From here on started their Terpsichorean journey of love, sacrifice and hardships. The two brothers struggled day and night to survive in a city full of strangers. With barely any money for food, they rented a tiny apartment, but these odious circumstances were never a hindrance for the two. They together made the best of all the obstacles and honed their talent to such a superlative degree that the world had no choice but to sit up and watch the maestros emerge like a whirlwind. Pandit Durgalal ji created waves, but not an ounce of ego touched his soul. Durgalal ji was one of the most humble persons anyone could have known. With a fierce dignity of spirit and a smile on the face, he could light up any gathering with his easy wit and humor. Durgalal ji's rise to the pinnacle was quick, his combination of power and aesthetic making him a sought after dancer. He started performing in great semblance across India as well as abroad. He would soon be hailed as a Devan of the Jaipur Gharana with praises like the Greek god, prince of Kathak and master of life being showered on him. Stardom may have opened for him a whole new world of ostentation, but Pandit Durgalal ji's simplicity remained untouched. His conscience clear and his passion for dance was pure.
He was a great guru, a disciplinarian, and a hard worker. He used to infuse confidence in his students that nothing seemed impossible. He received accolades from various public and private bodies, both at home as well as abroad. In 1984, at age of 36, he received the highest honor in the field of performing arts, the Sangeet Natak Academy Award from Government of India. Basant Panchami of 1990 has been engraved on the minds of the art world, for it was on that fateful day that Pandit Durga Lal Ji, at the peak of his career and only 42 years old, succumbed to a massive cardiac arrest. It occurred shortly after a marathon performance in Lucknow for the UP Sangeet Natak Academy's Kathak Mahotsav. The whole of the performing arts fraternity, the world over, was shocked and in mourning. The Jaipur Gharana of Kathak was deprived of its beacon of light. What has remained yet? Even after so many years of its demise are those unforgettable moments that comprised him, his dance, his aura. A bag full of memories which never make one realize that the wizard of dance is no more. In that short time, he trained many students. Among them today, few are the leading Kathak exponents and gurus. Sangeet Natak Academy National Awarded Vidushi Uma Dogra, State Awardee Guru Mangla Bhatt and Sri Jayan Kastur. Thank you. निराधार धर समीर धावत उल मतंग गज पग बंधन तोरे. I think his dance was like that, a mad elephant who's released from his bondage, and there he unleashes his energy, but in a very dignified manner. That feeling of his, that God-fearing nature. बहुत गुरु भक्ति थी उनके अंदर, बड़े योगिक पुरुष थे वो. Tremendous respect for elders, you know. Whenever you spoke of anybody from any other gharana also, when you spoke of Birju Maharaj ji, you know, it was always he'd keep his hands like this and he would speak with great respect. I am this gharana warfare which is so strong in Kathak. You never saw reflected in Durga Lal ji, you know. There was something very clean, very pure, very untouched about him. There was a godlike quality, no doubt about that. There are any number of dancers who have photographed, but not one can we say has the charisma of a god. आर्टिस्ट के लिए इससे अच्छी खूबसूरत डेथ क्या हो सकती है कि ही इज परफॉर्मिंग ऑन द स्टेज एंड द कॉल कम्स. Let us continue. Vanita, can you please continue? Vanita jaage kya? Yes, ma'am. Ji, Vanita jaage kya? From the moment of my birth, I give you the parichay of Uma Daruga ma'am.
Uma Dorukpa is one of the leading Kathak exponents. She is senior most disciple of late Guru P.T. Durga Lalji of Jaipur Gharana. For her 49 years of contribution in field of dance as performer, teacher, choreographer, and author, she is being conferred with Sangeet Natak Academy Award from Government of India in 2014. Sanskrit Puraskar and Gaurav Samman from Government of Maharashtra. Honorary Decorate of Art from ITM University of Raipur. She has been conferred with Honorary Member of Men on Concert Association Japan for spreading peace and happiness through dance. She is founder and managing trustee of Samrit Society for Performing Arts. Under its banner from last 30 years, she organizes two major festivals to promote art and artists. P.T. Durga Lalji Festival of Dance and Music, Raindrops Festival of Indian Classical Dance. Umalji has written a book in praise of Kathak and many articles on dance. She has made a film on her guru, Nirvana Through Dance, P.T. Durga Lalji. Thank you. Namaste, Umaji. We really we welcome you, and the students will have few questions to you. So we can start the question answers. Abhilasha Vyas. Yes, ma'am. Pranam, ma'am. Charan Sparsh. Ma'am, my name is Abhilasha Vyas. I am from Rama Institute of Performing Arts, Bilwara. मैं कथक गुरु उमा जी से मेरा ये प्रश्न है कि आपका कथक के प्रति रुझान कैसे हुआ, आप और आपने गुरु स्वर्गीय पंडित दुर्गालाल जी से ही कथक का प्रशिक्षण क्यों लिया, और आपने कितनी उम्र में कथक की शुरुआत की। सॉरी मैम, बहुत सारे क्वेश्चंस है पर मुझे मैं रोक नहीं पाई खुद को, इसीलिए मैंने पूछा आपसे। मुझे ऐसा लग रहा था कि आज क्वेश्चंस मेरे गुरुजी के बारे में होंगे, सो बट नेवर माइंड। मेरा जन्म एक ऐसे परिवार में हुआ जहाँ पे म्यूजिक वाज देयर। मेरे जो फादर हैं, ही वाज अ डिसाइपल ऑफ पंडित रविशंकर जी, और ही वाज अ सितार वादक, एंड ऑल इंडिया रेडियो दिल्ली में वो रह करते थे और सिखाते भी थे। एंड एज यूजुअल जैसा हमेशा होता है, आर्टिस्ट बहुत बिजी रहते हैं काम में, तो मेरे पिताजी भी बहुत बिजी रहते थे। मेरा पहला शौक सितार सीखने का ही रहा हमेशा से मन में, बट फादर नेवर हैड ए टाइम, सो माय मदर पुट मी एट द एज ऑफ 6, व्हिच यू आस्क्ड मी व्हाट एज, सो टू अ डांस क्लास। सो आई स्टार्टेड लर्निंग एज ए चाइल्ड, ए क्लास वेरी नियर बाय, जो हम सब बच्चे उस बोट में से निकल चलते हैं, तो घर के पास एक क्लास होती थी, वहां पे गुरु बंसीलाल जी डांस सिखाते थे, वो भी जयपुर घराने के। तो मेरी डांस की शुरुआत 6.5-7 साल की उम्र में वहां से हुई। फिर उसके बाद में मैंने कथा केंद्र ज्वाइन किया व्हेन आई वाज 10 इयर्स ओल्ड। कथा केंद्र दिल्ली का बहुत बड़ा और नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ कथक है वो, और वहां पर मैंने श्रीमती रेवा विद्यार्थी जी से डांस सीखना शुरू किया। और फिर उसके बाद में अब रही बात कि मैं पंडित दुर्गालाल जी की शागिर्द कैसे हुई, तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जब मैं कथा केंद्र में थी, तब मैं बहुत प्रोग्राम्स देखने जाया करती थी। प्रोग्राम देखना वैसे पार्ट ऑफ ए ट्रेनिंग ऑफ लर्निंग कथक, सो ये हम हमेशा अपने हर स्टूडेंट्स को भी कहते हैं। आज भी जैसे हम सब लोग यहाँ गैदर हैं, तो मेरे स्टूडेंट्स भी हैं, तो यू हैव टू अटेंड ऑल द प्रोग्राम्स, नॉट ओनली द डांस शोज, द टॉक शोज, एनी वर्कशॉप, तो आप जाके देखिए, और देखने से आदमी ज्यादा सीखता है। मुझे हमेशा इस चीज का बिलीफ, और मेरे गुरु जी भी यही कहते थे। तो मैं 10-11-12 साल की उम्र में मैंने बहुत बार गुरु जी का डांस देखा, और मैं ये बताना चाहती हूँ यहाँ गुरु जी के डांस के बारे में कि अगर मैं उस वक्त 11 साल की थी तो मेरे गुरु जी 20 साल के थे। मेरे गुरु जी की उम्र मेरे से सिर्फ 9 साल बड़ी थी। And at that time, at that age of 19-20, he was a established dancer. वो एक genius artist थे। और उन programs के बारे में मैं सिर्फ एक दो words में बताना चाहूंगी आपको कि एक पहला जो program मैंने देखा था वो अपने brother के साथ में मिलके करते थे, पंडित देवीलाल जी भैया के साथ में, duet। तो ये दोनों भाई जुगलबंदी करते थे,
पंडित दुर्गालाल जी और देवीलाल, देवीलाल भैया उनसे काफी बड़े थे, उनके बीच में उनकी बहनें भी थी। तो देवीलाल भैया उस वक्त शायद 27-28 साल के रहे होंगे और मेरे गुरु जी 19 साल के थे। तो आई सॉ द प्रोग्राम एंड मेरे जैसे पांव तले जमीन ही खिसक गई जब मैंने उनका वो पहला परफॉर्मेंस देखा। अशोका होटल में प्रोग्राम हो रहा था, म्यूजिक पिट में एक सारंगी वाला था सिर्फ, नो वन एल्स, और एक पखावज पड़ी हुई थी और एक तबला पड़ा हुआ था। तो सारंगी के ऊपर नगमा चल रहा है एंड बोथ द ब्रदर्स एंटर्ड ऑन द स्टेज। ऐसा लगा जैसे तूफान स्टेज पे एंट्री कर गया हो, यू नो, कोई मतलब कोई आकाश में कोई बिजली कड़क गई हो। दोनों भाइयों ने चक्कर काटते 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 आके एक सम लगाया और एक ब्रदर जो देवीलाल भैया है वो तबले पे बैठ गए और गुरुजी डांस कर रहे हैं, फिर गुरुजी पखावज पे बैठ गए, देवीलाल भैया डांस कर रहे हैं। तो मतलब मेरे लिए तो ऐसे चल रहा था कोई मैजिशियंस हैं दो और वो सारंगी प्लेयर एक कोने में बस सिर्फ नगमा दे रहा है। फिर एक जगह पे देवीलाल भैया हारमोनियम पकड़ के, हारमोनियम नहीं था वहां पर, सारंगी के सुरों पे गाना गा रहे हैं और गुरु जी मेरे वंदना कर रहे हैं। मैंने अपनी लाइफ में इतना मैजिक कभी देखा ही नहीं था। एज ए चाइल्ड आई फेल्ट कि ये तो हो ही नहीं सकता, ऐसे कैसे, मतलब दोनों भाई डांस भी कर रहे हैं, दोनों भाई तबला भी बजा रहे हैं, पखावज भी बजा रहे हैं। एंड दैट वॉज अ टर्निंग पॉइंट ऑफ मी टेकिंग अ डिसीजन कि मेरे को सीखना तो इन्हीं से ही सीखना है। दैट मेड मी टू यू नो, ही वॉज लाइक ए मैजिशियन, मतलब मैं मैग्नेट की तरह उस तरफ खींचती चली गई। छोटी थी मैं और मैं यकीन माने में उस बिरजू महाराज जी की क्लास में डांस सीखती थी। बिरजू महाराज जी वाज ए बिग नेम, बट मेरा ये डिसाइड कर लेना कि मुझे उनसे डांस सीखना है अपने आप में एक बड़ी चुनौती थी। और मेरे गुरुजी ने शुरू में एग्री भी नहीं किया मुझे सीखना, उन्होंने कहा कि नहीं आप, क्योंकि महाराज जी की बहुत इज्जत करते थे। बट ये मेरा डिटर्मिनेशन था, ये मेरी इच्छा थी। कहते ना जब आप बहुत दिल से शिद्दत से किसी चीज को चाहते हैं तो फिर सारी कायनात आपको हेल्प करती है उस चीज को पाने में। एंड आई बिकेम ए गुरुजी स्टूडेंट एंड लेटर ऑन आई बिकेम ए घंटाबंद, आई एम द ओनली घंटाबंद शागिर्द ऑफ माय गुरुजी। सो दैट्स हाउ आई रीच टू हिम। यस, थैंक यू सो मच मैम, थैंक यू सो मच। आज आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा, मुझे लगा बहुत सारे क्वेश्चंस पूछ रही हूँ मैम को, लगेगा क्या पूछ रहे, पर मेरी बहुत अच्छी आवाज़ थी। थैंक यू, इट्स ओके, थैंक यू। एनी अदर? तरु चौधरी प्रणाम मैम। मैम मैं तरु चौधरी, रमा इंस्टीट्यूट ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट्स भीलवाड़ा से। मेरा प्रश्न यह है कि आज के परिवेश में कथक की फुल टाइम करियर में गुरु शिष्य परंपरा की क्या महत्व है? एक बात तो बिल्कुल सत्य है बेटा, जो हमें मान लेनी चाहिए वो आज का परिवेश हो या आज से 50 साल पुरानी बात हो या 60 साल पुरानी बात हो या 20 साल पुरानी बात हो, बिना गुरु के ज्ञान नहीं मिलता है। गुरु का होना जिंदगी में बहुत जरूरी है। गुरु एक किस तरह का काम करता है? गुरु एक दिए का काम करता है। वो जो वो जिंदगी जी चुका होता है उस रूपी दिए को वो आपके सामने जला के रखता है और आपके रास्ते को लिट कर देता है। तो जो आपकी स्ट्रगल है ना लाइफ की, वो आधी तो वैसे ही आसान हो सकती है क्योंकि जो रास्ता वो पार कर चुका है उस रास्ते में दिया जला हुआ और वो कह रहा है अब आ जाओ यहां तक। तो आप सोचिए कि वो रास्ता जो उन्होंने तय किया होगा वो रास्ता तो आपके लिए उसने वैसे ही खोल के रख दिया। तो बिना गुरु के वो आज का परिवेश हो, आज का वक्त हो या कल का था, वो मुश्किल है। उसके गुरु के बिना तो ज्ञान बड़ा, क्योंकि क्या कहते हैं, एक गुरु और शागिर्द का जो रिश्ता होता है ना वो बड़ा एक पैरेलल लाइन पे चलता है। गुरुजी मुझे कहते थे कि ये रेल की वो दो पटरियां हैं जिस पे ट्रेन चलती है, एक गुरु नामी पटरी है और दूसरी जो है वो शागिर्द नाम की पटरी है। तो एक भी पटरी का बैलेंस खराब हुआ तो आपका आर्ट खत्म हो गया। तो उस पटरी पे जब ट्रेन चलती है एक साथ दोनों एक साथ मुड़ती हैं, एक साथ चलती हैं, तो अच्छे शिष्य पैदा, अच्छा काम होता है दुनिया में।
तो और गुरुजी एक शब्द और बहुत अच्छा यूज करते थे कि शागिर्द कौन होता है मालूम, स्टूडेंट कौन होता है, और इस वर्ड का उन्होंने इतना सुंदर मीनिंग निकाला था गुरुजी ने। तो मैं जब भी किसी को बताती हूँ तो लोग बड़ा सोचते हैं कि एक्चुअली देखा जाए तो शब्द का शब्दार्थ भी यही है, शाह के गिर्द जो रहता है। शागिर्द कौन होता है? जो शाह के गिर्द घूमता रहता है। और जो जो गुरु होता है वो सिर्फ आपको किसी एक पर्टिकुलर फॉर्म डांस ही नहीं सिखाता। जैसे मैं मुझे ऐसा फील होता है जब मैं अपने स्टूडेंट्स को डांस सिखाती हूँ तो सिर्फ डांस नहीं होता है वहां, उसमें आपकी जिंदगी की बहुत सारे ऐसे पहलू होते हैं हम अनजाने में सिखाते चले जाते हैं कि आपको कैसे इस सिचुएशन से निकलना है, आपको कैसे ऑर्गेनाइजर से बात करनी है, आपको कैसे लेटर लिखना है ऑर्गेनाइजर को, या आपको अपने घर में कैसे एक संतुलन बना के रखना है, क्लास में आने का टाइम, घर में रहने का टाइम, डांस क्लास में जाने का टाइम, स्कूल का वर्क, इन सारी चीजों को एक डिसिप्लिन सिखाता है गुरु आपको अपनी लाइफ में, एक बैलेंस करना सिखाता है। तो और ये रिश्ता तो बहुत ही बेटा ऐसा है कि जिसके बिना नैया पार नहीं हो सकती है, ये बात तो बहुत सत्य है। तो इसलिए गुरु शिष्य परंपरा वो बात एक दूसरा टॉपिक है कि गुरु शिष्य परंपरा पहले कैसी थी और अब कैसी है, क्योंकि जो पुराने टाइम में जो गुरुस होते थे वो थोड़े से मे बी सिचुएशंस को समझते नहीं थे, अंडरस्टैंडिंग शायद कम रही हो क्योंकि, बट आज के टाइम में तो गुरु भी खुद इतने एजुकेटेड हैं, खुद पढ़े लिखे हैं, उनको मालूम है एजुकेशन कितनी इम्पोर्टेंट है। हम अपने सारे स्टूडेंट्स को ये बोलते रहते हैं कि नहीं, पढ़ाई लिखाई बहुत इंपॉर्टेंट है, बिना उसके आप किसी भी आर्ट फॉर्म में अच्छे ढंग से अच्छे आर्टिस्ट नहीं बन सकते, कंप्लीट योर स्टडी, और उन दोनों को बैलेंस बनाते हुए आगे चलिए। तो पर गुरु ही, मेरे पास ऐसे बहुत सारे पेरेंट्स आते हैं कि उमा जी देखिए ना ये आजकल सीरियसली पढ़ाई नहीं करती है ये, तो हम क्लास में बैठ के उनको वो भी दीक्षा देते हैं कि नहीं ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो मेरे लिए तो ऐसा है कि मैंने अपने गुरु से सिर्फ डांस ही नहीं सीखा है, मेरे तो गुरुजी ने मेरे को घर पे खाना बनाना भी सिखाया है, मेरे गुरुजी ने मुझे तुरपाई करनी सिखाई है क्योंकि मेरे गुरुजी खुद हाथ से बुन के कुर्ता सिलते थे, तुरपाई से खुद काटते थे एक कुर्ते को दूसरे कुर्ते पे रख के और हाथ के तुरपन से, और मुझे उन्होंने तुरपाई करनी सिखाई, जो मेरी मैं सोचती हूँ हर माँ सिखाती है, बट मैं अपने गुरुजी की मैंने शागिर्दी की है तो मैंने उनके घर पे रह के उनसे तुरपाई सीखी है। आपको तो मतलब आई डोंट थिंक यू पीपल नो द मीनिंग ऑफ तुरपाई, नहीं जानते होंगे आप, हाथ से जो सुई लेके किया जाता है उसको तुरपाई बोलते हैं। तो यस, माय गुरुजी हैव टॉट मी द वे ऑफ लाइफ, हाउ टू लिव विद डिग्निटी। तो रोज सुबह जब मैं प्रेयर करती हूँ, चैंटिंग करती हूँ, तो मैं अपने गुरुजी के बारे में एक ही उनको ग्रेटिट्यूड रखती हूँ कि आपने मुझे अपनी जिंदगी मेरी जिंदगी में मेरे को इस काबिल बना दिया कि मैं अपना गर्व से सर जो है अपने कंधों पे रख के जी रही हूँ। आज मेरे को किसी के आगे हाथ नहीं फैलाना पड़ता, मैं बड़ी मान सम्मान की जिंदगी जी रही हूँ। किसकी बदौलत? सिर्फ गुरु की बदौलत। ये उन्हीं का आशीर्वाद है कि आज उमा डोगरा नाम एक है। अगर मैंने अपने गुरु से विद्या नहीं पाई होती तो शायद ये नाम भी नहीं होता। ठीक है, थैंक यू। थैंक यू मैम। संगीनी अग्रवाल। आदरणीय उमा मैम को मेरा प्रणाम। मेरा नाम संगीनी अग्रवाल है और मैं रमा कथक संस्थान के स्टूडेंट हूँ। और मैम, मेरा आपसे यह सवाल है कि आप आपके गुरु स्वर्गीय पंडित दुर्गा लाल जी के बारे में कुछ बताएं और उनकी दिनचर्या और उनके व्यक्तित्व के बारे में भी कुछ बताएं। Yes, I would love to share his life. आज मैं भी जब ये वीडियो देख रही थी, जो छोटा सा वीडियो दिखाया था, बिलीव मी, मेरे लिए ये बहुत पेनफुल हो जाता है। उसका डांस देखती हूँ या गुरु जी की फोटोग्राफ्स देखती हूँ, मेरे लिए सारी चीजें ऐसे होता है, बड़ी सजीव सी हो जाती है, ऐसे लगता है ये अभी हुआ है सब कुछ। He was there yesterday and today he is not here. It is too fresh in my mind. His passing away was very, very painful for us. मैं
मैं जैसे मैंने आपको बोला मैं 12 साल की थी और मैं जो गुरु जी को जब मिली तो गुरु जी की शादी हो रही थी तो मैं उसके बाद मैंने गुरु जी की क्लास अटेंड की थी। तो आप समझ सकते हैं कि मेरा गुरु से रिश्ता तब से है जब गुरु जी की शादी भी नहीं हुई थी। तो बट आई हैव नेवर एवर सीन सच ए डिग्निफाइड पर्सनैलिटी इन माई लाइफ। वो एक शेर है ना कि बेवजह तेरी तस्वीर लिए फिरते हैं, दुनिया में कोई तुझसा नजर नहीं आता। मैंने अपने लाइफ में उनसे ज्यादा प्योर, उनसे ज्यादा क्लीन पर्सनैलिटी अपनी लाइफ में नहीं देखी, आज तक नहीं देखी। वो एक ऐसे शख्स थे बच्चा जिन्होंने, जैसा मैं कह रही हूं कि मेरे उनकी उम्र में सिर्फ 9 साल का अंतर था, बट मुझे हमेशा ये लगा मेरे वो पिता समान या उससे भी बड़े हैं। और मैं उनसे इतना डरती थी उनकी पर्सनैलिटी से कि मैं क्या, हम सारे शागिर्द, एक बड़ा अजीब सा डिस्टेंस क्रिएट रहता था हमारे गुरुजी के साथ में, हम सारे शागिर्दों का, हम सब स्टूडेंट्स का, जितने भी जनरेशन के रहे हों, कि अगर गुरुजी ने आंखें उठा के हमसे कुछ बात की तो हम सबकी आंखें नीचे हैं, अगर हमने कोई क्वेश्चन पूछ लिया गुरुजी से तो गुरुजी की आंखें इधर हैं या उधर हैं। उस आदमी से आई कॉन्टेक्ट करना जो है वो बहुत इम्पॉसिबल था। मुझे तो इतना डर लगता था, मुझे ऐसा लगता था कि मैं अगर गुरुजी से आंख मिला के बात करूंगी तो मेरे अंदर का जो बुरा पर्सन है ना वो गुरुजी पढ़ लेंगे, गुरुजी को समझ में आ जाएगा कि उमा यहाँ पे गलत है, उमा ये ठीक नहीं है, उमा यहाँ से। मुझे इतना डर लगता था गुरुजी की, क्योंकि उनकी आंखों में इतनी पवित्रता थी कि ऐसा लगता था कि ही कैन रीड एनीवन इनसाइड आउट। और मैं एक दो चीजें बताना चाहती हूँ उनकी लाइफ की आपको, कि दो तीन किस्से सुनाती हूँ आपको उनकी लाइफ के। गुरुजी जब नए नए उनकी पहली बात तो जब वो आए दिल्ली में, ही वॉज ओनली 9 ईयर्स ओल्ड चाइल्ड व्हेन देवीलाल भैया ब्रॉट हिम टू दिल्ली। तो देवीलाल भैया के पास, उनके बड़े भाई थे देवीलाल भैया, उनके पास अपना भी घर नहीं था, तो वो एक छोटे से बंगाली मार्केट के पीछे रेलवे क्वार्टर्स में एक छोटे से खोले में रहते थे दोनों भाई। तो उनका जो रियाज होता था वो देवीलाल भैया वॉज लाइक ए फादर फिगर टू हिम। तो वो क्या करते थे, रेत होती है ना रेत, उस रेत को उस छोटे से कमरे में डाल देते थे और उस पे पानी डाल देते थे रेत में, और फिर कहते थे अब घुंघरू बांधो और घुंघरू इस रेत के अंदर आप रियाज करो। तो गुरुजी के पांव इतने इतने अंदर रेत के अंदर और गुरुजी तत्कार कर रहे हैं, और वो तत्कार कोई 5 मिनट 10 मिनट 15 मिनट की नहीं होती थी, घंटों की तत्कार होती थी। इसीलिए जब वो बाहर आके स्टेज पे नाचते थे तो ऐसा लगता था उनका पांव जो है ना बिल्कुल मलाई की तरह स्टेज पे चल रहा है उनको, क्योंकि उनका पैर इतना लाइट हो गया था। रेत में तो रेत में भारी हो जाते हैं आप, बीच पे चलते हैं, आपने महसूस किया होगा। तो इस तरह का उस आदमी ने रियाज किया। कैन यू इमेजिन, आई टू कांट इवन थिंक ऑफ कि कोई ऐसा रियाज भी करता है। और गुरुजी और देवीलाल भैया जो है ना, क्योंकि उनके पास पैसे नहीं होते थे, तो वो जो पुरानी दिल्ली का वो जो इलाका था उसमें, वेरी वेरी सैड बट आई एम शेयरिंग विद यू बिकॉज आई वॉन्ट टू टेल यू, इस तरह का जब आदमी बन के निकलता है उसके पीछे की स्ट्रगल कैसी होती है। तो वहां पे बर्फ की सिल्लियों के वो रेडियां आती थी, तो एक एक बर्फ की सिल्ली उठा के दुकान पे पहुंचाने के लिए गुरुजी को 1 रुपया मिलता था। तो मेरे जो गुरुजी हैं और देवीलाल भैया हैं, वो बड़ी बड़ी सिल होती हैं जो बर्फ की, तुम लोगों को तो पता भी नहीं होगा आजकल फ्रिज में बर्फ जमती है, वो सिल्लियां उठा के दुकानों में छोड़ते थे और खाने के पैसे करते थे। इस तरह की स्ट्रगल उस शख्स ने देखी है। जो आदमी इतना तप के निकलता है ना तो वो फिर हीरा ही बनता है लाइफ में। और वो इतने प्योर आदमी थे, इतने प्योर आदमी थे, उनके चारों तरफ कितने स्टूडेंट्स, सुंदर सुंदर लड़कियां भी होती थी। गुरुजी की शादी के बाद मैंने देखा, आप उनकी दिनचर्या की बात कर रही थी, मुझसे पूछ रही थी, गुरुजी घर में बिना पूजा किए हुए घर से बाहर नहीं निकलते थे। वो तो चलो बहुत सारे लोग करते हैं कि पूजा करते हैं, मेरे गुरुजी की एक बहुत बड़ी खासियत थी जो मैंने कभी किसी आदमी को करते हुए नहीं देखी। वो ये थी कि गुरुजी जब अपने भगवान का जो मंदिर था छोटा सा, वो किसी को हाथ भी नहीं लगाने देते थे उस मंदिर को।
तो जब उसमें पूजा करके हटते थे तो वो मेरी मेरी गुरु माँ का नाम था बालालाल, तो उनको वो बेलू बुलाते थे। तो आंख बंद किए के वो आवाज लगाते थे, बेलू बेलू। तो वो इतने बड़े घर में बाला दीदी कहीं किचन में भी हो सकती हैं, तो वो तब तक वहां से उठते ही नहीं थे। तो बाला दीदी का भी एक फिक्स था कि उनको पता था एक घंटे के अंदर पूजा चलेगी। तो वो जब आते थे और जब बाला दीदी आती थी तो गुरु जी उनको देख के आंख खोलते थे। मैंने इससे ज्यादा सत्पुरुष अपनी लाइफ में कभी नहीं देखा। इतनी इतनी सीरीन पर्सनालिटी थी वो, इतना दिव्य रूप था। अभी आपने सुना होगा जब वो रील चल रही थी उसमें अविनाश पसरीजा जी ने एक बात कही, पता नहीं आपने ध्यान से सुनी कि नहीं सही। उन्होंने कहा मैंने अपनी लाइफ में बहुत सारे डांसर्स को फोटोग्राफ किया है, पर जो दुर्गा लाल जी में गॉडली लुक था वो मैंने आज तक किसी डांसर में नहीं देखा। उनके डांस में एक एक दिव्य ज्योति थी, उनके डांस में एक प्योर प्योरनेस थी। बहुत सारे लोग कहते हैं कि पंडित दुर्गालाल जी बहुत तैयार डांस करते थे, बहुत अच्छे चक्कर काटते थे, तो अभिनय की कमी थी। मैं सोचती हूँ लोगों ने कभी ध्यान से गुरुजी का डांस ही नहीं देखा। वो आदमी प्योर डांस करते वक्त भी उनकी आंखों में एक भक्ति भाव रहता था, उनकी आंखों में तब भी एक जॉय रहता था। उनके जब मैं भजन देखती थी, सूरदास के भजन देखूं या पंचाक्षर शिव स्तोत्र देखूं या दशा अवतार देखा, मतलब ही यूज्ड टू लिव दोस थिंग्स। इतने प्योर पर्सनालिटी थी उस आदमी की। और फिर उसके बाद वो डांस क्लास आते थे, डांस क्लास। मैं अपने हिसाब से बता सकती हूँ क्योंकि वो उसके बाद क्लास में आते थे, हम सब लोग क्लास में होते थे। गुरुजी जब क्लास में आते थे तो गुरुजी का पखावज का रियाज चलता था बिगनिंग में हम सबके साथ में, क्योंकि हम लोग बजा डांस कर रहे होते थे, गुरुजी पखावज बजाते थे। और लास्ट का आधा घंटा ये होता था कि गुरुजी खुद उठते थे और घुंघरू बांधते थे। और हम जितने, मैं अपने बैच की बात बता रही, तो मेरे साथ में हरीश रावत था, राखी बागल थी, तनिल पटेल था, मैं थी, हम सब लोग, और गुरुजी आ जाते थे, नगमा बज रहा, तबला वाला भी होता था, निर्मल जी थे उस वक्त, तो एक गोल दायरा बन जाता था। हम एक सब एक दूसरे को गोले में सत्कार कर रहे हैं। अब देखो उस आदमी ने क्या रियाज का तरीका निकाला था, कैसे हमारे अंदर डांस घुस जाए। सत्कार चल रही है, देना ना देना ना देना ना देना ये चल रहा है। और वहां से गुरुजी अचानक ही पूछते हैं, और भी उमा कल स्कूल में क्या हुआ तुम्हारे, कॉलेज में गई थी तुम, तुम्हें हमारा पांव कहीं पे लड़खड़ा जाना, देना ना दिन देना ना दिन देना ना दिन देना। कि तत्काल आपकी नहीं बिगड़नी चाहिए, आपको जवाब देना है, हाँ जी गुरुजी मैं वहां कॉलेज में गई थी, कल हिंदी का लेक्चर मैंने अटेंड किया, मैंने कमाई नहीं पड़ा वहां पर हमारी। तो उनका ये कहना था कि आप नीचे तत्कार करते रहिए, ता दे देता आ दे देता, नीचे पैरों से तत्कार चल रही है, ता दे देता आ दे देता ता दे देता आ दे, और आप बात करते रहिए, कुछ भी बात करिए, किसी भी सब्जेक्ट पे बात करिए। कल प्रोग्राम देखने गए थे, बृज महाराज जी का प्रोग्राम देखा वहां पर, बहुत मजा आया, क्या क्या किया था उन्होंने। तो ये जो लय है ये नहीं टूटनी चाहिए, आप कुछ भी बात करिए। तो उससे क्या हुआ, जो देखो क्या होते कभी कभी, जब हम तो नॉर्मल मॉर्टल्स हैं, हम उनके जैसे जीनियस तो नहीं है सब लोग। उस वक्त चीजें समझ में नहीं आती थी कि ये गुरुजी क्यों करा रहे हैं, बट उस तरह से उन्होंने लय को हमारे अंदर इंजेक्ट कर दिया, वो हमारी जिंदगी का हिस्सा बन गया। हम सो रहे हैं तो भी लय में सो रहे हैं, अगर हमें सोते सोते मुझे कोई कहेगा उमा ये चीज सुनाओ तो दाद रख देखे दाद रख देखे, मैं गहरी नींद में भी होंगी तो मेरे को वो परन वो आमद वो तोड़ा वो जो टुकड़ा मैंने सीखा है वो हमेशा मैं मेरे को लय में ताल में याद रहेगा। मैं शायद अपनी चीजें भूल जाऊं जो मैंने बनाई है, पर गुरु जी का दिया हुआ लेसन मुझे आज भी याद है, क्योंकि गुरु जी ने उसको जिस तरह से घोट घोट के हमें याद कराया, रियाज के अलग अलग तरीके सिखाए, वो बड़े अतुल्य नियत। और
उनका एक और भी बहुत अच्छा कहना था कि मैं जब भी किसी को डांस सिखाऊंगा तो मैं एक परफॉर्मर ही तैयार करूंगा, मेरे से जो सीख के जाएगा वो बहुत अच्छा नर्तक बनेगा, मैं टीचर बनाने में इंटरेस्टेड नहीं हूं। टीचर तो इस टाइम के साथ साथ कभी भी वो बन जाएगा, जब टाइम आएगा वो बन जाएगा, बट अभी अभी आपको नर्तक बनना है, और मेरे पास कोई भी आएगा मैं उसको नर्तक बनाऊंगा। तो ऐसा डिटर्मिनेशन, और कभी कोई चीज अपने पास रखी नहीं उन्होंने, अगर वो खुद कर रहे हैं कोई चीज दादा टीट बस अगले दिन वो स्टूडेंट्स के हवाले आपको दे दी उन्होंने। और वो एक चीज और बहुत बहुत प्यारी कहते थे कि चीज तब तक तुम्हारी नहीं है जब तक तुमको याद नहीं हुई, जिस दिन तुम्हें याद होगी वो दुर्गा लाल की चीज नहीं है, वो तुम्हारी है, अब दुर्गा लाल कुछ और बनाएगा। तो इस तरह से वो इतना प्यारे शख्स थे, हर स्टूडेंट्स को किसी स्टूडेंट के साथ भेदभाव नहीं, सबको एक जैसा सिखाना, अपने साथ स्टेज पे ले जाना, अपने साथ डांस करवाना, अपने आप ऑर्गेनाइजर्स को कहना कि मेरी ये शागिर्द है इसको डांस करवाइए, इसको प्रोग्राम दीजिए, कोई नहीं करता, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है जो आदमी अपने आप में बहुत कॉन्फिडेंट था, उस जो अपने काम में वो इतने माहिर थे कि उनको डर किस बात का, उनको किसी बात का डर नहीं था। कहते हैं मैं उनके बारे में बात करने जाऊं तो देर आर सो मेनी थिंग्स, बेटर है आप क्वेश्चन पूछें, क्योंकि वो एक है ना, सारी धरती कागज करूं, सारी धरती कागज करूं, लेखनी करूं बन राई, सात समंदर की स्याही करूं, पर गुरु गुण लिखा ना जाए। ये वो गुरु था। क्या बात है भाई, कि जिसके बारे में जितनी बात करो मेरे लिए कम है, मेरी जिंदगी का रोया रोया उस आदमी का कर्जदार है, रोया रोया। आज बहुत दुख होता है, आज मैं इतने ईश्वर की उनकी इतनी कृपा है, सब कुछ है मेरे पास में, पर वो नहीं है। अगर वो आज जिंदा होते तो बड़ा सपने आते हैं मुझे कि अगर गुरुजी जिंदा होते तो मैं ये करती, अगर गुरुजी जिंदा होते तो मैं ये करती गुरुजी के लिए, पर कितना ये भी तो अहम ही है ना, मैं ऐसा सोचती हूँ ये करती, मैं कौन होती हूँ करने वाली, उसने वो दिया ही नहीं सुख तो। बट यस, हमेशा देते देते वो चले गए इस दुनिया से, बहुत कठिन था जब वो गए, बहुत मुश्किल था, हम सब लोग एस्टेब्लिश हुए ही हुए थे एज यंग डांसर, छोड़ गए वो, बहुत कठिनाइयां आई हमें भी उनके जाने के बाद, पर फिर कहते हैं ना शेर का बच्चा शेर ही होता है, तो हम भी उसी की औलाद थे, उसी के बनाए हुए बब्बर शेर थे, मुझे तो वो बुलाते भी बब्बर शेर थे। तो मेरे साथ तो ये है कि अशोक जी नोज मी वेरी वेल, फॉर मी देर इज नो वर्ड इन द डिक्शनरी इम्पॉसिबल, नो इट डजंट एग्जिस्ट इन माई डिक्शनरी। नहीं उमा जी, मैं यहाँ पे आपको रोक के की ऐड करूंगा, आपने जितनी अच्छी उनसे शिक्षा ली, आपका स्वयं का व्यक्तित्व वैसा ही है, मैंने देखा है आप कितना अपने स्टूडेंट्स के बारे में सोचती हैं, जब भी आप बात करती हैं उनके बारे में कितनी शिद्दत से बात करती हैं, और जो उनका जो अक्स जो है वो आपके अंदर है, ऐसा मतलब ये वाकई में ये गुरु शिष्य परंपरा अपने आप में बहुत ही स्पेशल है। इतना सा भी आ जाए बहुत है, मैं तो ऐसा सोचती हूँ अगर गुरु का अंश भी मिल जाए तो बहुत है, हम इस काबिल है ही नहीं। मैं जहां तक मैं हमेशा एक बात कहती हूँ कि उनके पांव के नाखून के बराबर भी नहीं है हम लोग, बट हाँ एक चीज बहुत अच्छी उनसे पूरी इम्बाइट की है मैंने, दैट इज हिज लव, कि वो प्यार कैसे बांटना चाहिए वो आदमी को बहुत अच्छे तरह से मालूम था, और वो हमने बहुत अच्छे तरह से सीखा कि कैसे हर चीज से प्यार करना चाहिए। तो यस, ईश्वर करे ये बना रहे, उनकी कृपा हमेशा बनी रहे। यस डू वी हैव अनदर क्वेश्चन? यस लक्षिता कुमावर आप पूछ सकती हो दीदी से।
प्रणाम मैम, मेरा नाम लक्षिता गुमावत है, मैं रमा कथक संस्थान की स्टूडेंट हूँ और मेरा प्रश्न आपसे ये है कि आप हमें गुरुजी की कुछ प्रसिद्ध कोरियोग्राफी के बारे में बताएं। यस, जैसा कि आप जब बायोडाटा पढ़ रही थी बच्ची एक, तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि माय गुरुजी वाज आल्सो वन ऑफ दोज रेयर आर्टिस्ट जो कि तीनों कलाओं में निपुण थे, गीतम वाद्यम एवं नृत्यम संगीतम उच्चते, तो वो संगीतकार थे। तो इस बात से मेरे को एक छोटा सा और चीज याद आई है, अगर आप लोग इजाजत दें तो मैं शेयर करना चाहती हूँ गुरु आप लोगों के साथ में। गुरुजी की दीक्षा थी, कहते थे कि आपने 5 साल डांस सीखा, 10 साल डांस सीखा, 15 साल डांस सीखा कथक, आप कथक डांसर बन गए, या आप भरतनाट्यम सीखा, भरतनाट्यम डांसर बन गए, पर आप सिर्फ कथक डांसर ही बने हैं या सिर्फ भरतनाट्यम डांसर ही बने हैं 15 साल सीख के, पर जब तक किसी दूसरी आर्ट फॉर्म को नहीं समझा या किसी दूसरी आर्ट फॉर्म में क्या खूबियां हैं वो नहीं देखने गए, नहीं समझे, तो आप डांसर नहीं है, आप सिर्फ कथक डांसर हैं। अगर आपको डांसर बनना है तो आपको सारी विधाओं के, डांस की विधाओं के बारे में पता होना चाहिए। That was his teaching. And then he used to say, अगर आप डांसर भी बन जाते हैं, आपने सोनल मानसिंह जी को देखा, सुनीता पानीग्रही जी को देखा, राजा रेड्डी राधा, आपने सारे आर्ट फॉर्म के बारे में पढ़ा, देखा, समझा और आपको समझ हो गई, तो आप डांसर तो हो गए पर आप आर्टिस्ट नहीं बने। आर्ट, अपने आप को आर्टिस्ट कहने के लिए आपको म्यूजिक की विद्या भी आनी चाहिए। गो, अगर आप लिटरली अगर नहीं गा सकते, बजा सकते, तो आप एटलीस्ट गाने का प्रोग्राम सुनने चाहिए, म्यूजिक का प्रोग्राम सुनने चाहिए, क्योंकि डांस एक ऐसी विधा है जो इन तीनों को मिलाकर ही कंप्लीट होती है। डांस सिर्फ डांस तत्कार करने से या कोई भी फिजिकल मूवमेंट करने से नहीं होता है, आपको म्यूजिक पे डिपेंड रहना पड़ता है, आपको नगमा सुनाई देना चाहिए, आपको नगमा समझ में आना चाहिए, सुर समझ में आने चाहिए, तबले का ताल पक्ष समझ में आना चाहिए, कौन सा ताल चल रहा है, उसके क्या विभाग हैं, उसकी क्या कैसे बढ़त हो सकती है, कौन से ताल में कौन सी तिहाई कैसे की जाती है। तो उनका ये कहना था डांसर बनने के लिए बहुत हार्डवर्क करना पड़ता है। सब लोग कहते हैं कि उत्तम गाना, बट मैं ऐसा सोचती हूँ उत्तम डांस करना, क्योंकि आप तीनों विधाओं में बड़े माहिर होते हैं, तीनों विधाओं के आप और कुछ नहीं जानकार होते हैं। तो गुरुजी का ये सीख भी बहुत काम आए लाइफ में। गाना मेरे घर में था, मेरे पिताजी म्यूजिशियंस थे, हारमोनियम बजाना या सरगम करना या गाने गाना ये हमारे घर में था, पर जो ताल पक्ष का जो किस्सा था, तो गुरुजी क्या करते थे, हमें हमारी क्लास में हम 5 लोग खड़े हैं तो गुरुजी ने कहा अबे इधर आओ, मेरे को बेबी बुलाते, इधर आ जाओ हारमोनियम पे बैठो, तो नगमा उन्होंने सिखाया। अब सारी क्लास चल रही है और मैं नगमे पे टिकी हूँ, और जब नगमा गलत हो जाना यहीं से कूड़ कहेंगे, तो फिर उनका डांटना, उनका बार बार सिखाना। तो आज की डेट में मैं सिर्फ ताल दे के या नगमे पे रख के भी अगर डांस सिखाऊं तो वो पढ़ंत कभी गलत नहीं होती है, क्योंकि वो सीख उनकी दी हुई है। Yes, now I'm coming back to his choreographies, his work. Guruji एक हमेशा चीज को मानते थे और accept करते थे। He used to say कि मुझे लय से बहुत प्यार है, और लय, मैं जब लय के साथ खेलता हूं तो मुझे बहुत आनंद आता है। पर इनका उसका ये मतलब नहीं था कि उनको अभिनय करते वक्त मजा नहीं आता, बट उन्होंने ये कहा कि मेरे ब्रदर ने मुझे इतना रियाज कराया कि मेरे डांस में इतनी तेजी थी कि मेरे को उस हवा की तरह दौड़ने में बहुत मजा आता था। तो जब उनकी एंट्री भी होती थी ना स्टेज पे, ऐसे बवंडर उड़ जाना, तो उनको फास्ट डांसिंग करने में उनका फुटवर्क जैसे कोई समुद्र में हिलोरे उठ रही हो, ऐसा उनका डांस। तो उन्होंने जब आइटम बनाने शुरू किए इनिशियली, आई स्टिल रिमेम्बर, गुरुजी ने छंदो क्रिया एक आइटम क्रिएट किया। छंद होते हैं बेटा डांस में, आप सब लोग कथक के स्टूडेंट हैं, तो छंद बनाए जाते हैं, तिस्र जाति में चल रहा है, खंड जाति में चल रहा है, मिश्र जाति में चल रहा है, तो हम सब स्टूडेंट को एक एक जाति दे दी गई।
और वो 15-20 मिनट का ही आइटम था, बट आई स्टिल रिमेम्बर पहले मैंने, राखी ने, हरीश ने किया और गुरु जी वॉज देयर विद अस. तो मैं देन एक आदमी इस पर ताकि इस तरह से अलग अलग छंद चल रहे हैं और नगमा 3 ताल का चल रहा है और मैं तीसरी जाति की कंपोजिशन नाच रही हूँ, हरीश खंड जाति की नाच रहा है, राखी जो है मिश्र जाति की नाच रही है और गुरुजी चतुरस में डांस कर रहे हैं, पर चल नगमा एक ही रहा है. तो उन्होंने ये पहला आइटम बनाया था छंदो क्रिया, जो कि कमानी में पहली बार हुआ था. और मुझे अच्छी तरह याद है, सबसे पहले राखी की शादी हुई, फिर मेरी शादी हुई, तो उसके बाद में गुरुजी के पास में सिर्फ तनिल और हरीश रह गए थे. तो राजेंद्र गंगानी जी जो हैं, हिंदुस्तान के बहुत बड़े आर्टिस्ट हैं इस वक्त जयपुर घराने के, राजू उस वक्त बहुत छोटे, राजेंद्र गंगानी जी उस वक्त बहुत छोटे थे. तो उन्होंने राजेंद्र गंगानी को बुलाया और एक भूषण नाम के स्टूडेंट थे गुरु जी के, उन लोगों को मिला के 4 लड़कों के साथ में फिर ये प्रोग्राम किया. और यस, एंड दिस वॉज द डांस पीस एस्पेक्ट ऑफ गुरु जी. देन गुरु जी हैज क्रिएटेड ब्यूटिफुल तराना इन राग दरवेश्री. वो अपनी डांस कंपोजिशन खुद बनाते थे, उनकी ऐसी ऐसी डांस कंपोजिशन है, जैसे ये जो बागेश्री का सा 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 नी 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 तराना मगमा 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 नी नी नी, ये तराने इन्होंने खुद म्यूजिकल खुद सेट किए हुए हैं. दास की कोरियोग्राफी तो चलो ठीक है, बट म्यूजिकली ऑल्सो ही वॉज सो गुड, सो रिच, ठुमरियां उन्होंने खुद कंपोज की अपनी. उन्होंने एक बहुत अच्छा खेलत शाम, मैंने लाइफ में पहली बार गुरुजी के साथ में ये आइटम किया था जब, आई कैन नेवर फॉरगेट. धमार में थी ये होरी, राधा और कृष्ण की होरी धमार में, जबकि होलियां क्या होते हैं नाना दिन दिन नाना दिन, जो बड़ा मतलब उधम मचाना, ये करना वो करना, बट मेरे गुरुजी का जो व्यक्तित्व था वो इतना सोबर था, वो इतना इतने शायस्त, समझते हैं आप, शायस्ता लोग, इतना रॉयल पर्सन था वो, इसलिए उनको प्रिंस ऑफ कथक भी कहा जाता था, उनको ग्रीक गॉड कहा जाता. उनको अमेरिका में उनके परफॉर्मेंस के बाद वहां की कंपनी ने उनको ग्रीक गॉड की पदवी दे दी. एक तो पहली बात, बहुत खूबसूरत इंसान थे वो, इन एंड आउट, बाहर से भी वो बहुत खूबसूरत, अंदर से तो हम जानते हैं बहुत सुंदर थे. तो उन्होंने जब ये होरी तैयार की तो अपनी पर्सनैलिटी के हिसाब से तैयार की, जो उस बेस में जा रही है, खेलत शाम हम संग वो प्री, खेलत शाम, ऐसा ऐसा ठहराव, ऐसा सुंदर. तो मेरे हिसाब से, और जो पखावज जो बजाते थे वो तो मैं आपको बता ही नहीं सकती, ही वॉज ए प्रोफेशनल पखावज प्लेयर टू. पंडित रविशंकर जी के साथ उन्होंने पखावज बजाई है, उन्होंने कितनी ताल वाद्य कचेरी बजाई हैं, बड़े बड़े हिंदुस्तान के मृदंगम प्लेयर और घटम प्लेयर उन लोगों के साथ में, लतीफ खान साहब तबले पे हैं, गुरु जी हैं, इकु विनायक जी हैं, इन ऐसे ऐसे दिग्गज कलाकारों के साथ में उन्होंने तालवादे कचेरी बजाई. तो ही वॉज ए ब्रिलियंट ब्रिलियंट पर्सन, पर्सनैलिटी, आर्टिस्ट, जो तीनों कलाओं में महानिपुण. कोई भी कला ऐसी नहीं थी कि ये थोड़ी सी कम है, क्योंकि वो बहुत अच्छे डांसर है तो गाना थोड़ा कम है, ना गाना भी उतना अच्छा, कंपोजिशन भी. आपको मैं एक चीज बताना चाहूँ, यहाँ पे मैं झूठ नहीं बोल रही हूँ, लीला जी ने एक बार एक म्यूजिक एक हमारे मेरी फिल्म में कहा उनके बारे में, कि रविशंकर जी का ये कहना था कि इतना सुरीला कंठ मैंने किसी कथक डांसर का नहीं देखा. व्हेन गुरुजी वाज डूइंग ए बैले विद पंडित रविशंकर जी घनश्याम, तो उसमें उसमें एक दो कंपोजिशन गुरुजी ने बताए, तो उन्होंने गा के बताए, तो रविशंकर जी का ये कहना कि इतना सुरीला कंठ मैंने किसी कथक डांसर का नहीं देखा, इतना सुंदर गाते थे वो. तो शायद इसलिए था, उनके फादर वॉज ए सिंगर, ही वॉज ए वोकलिस्ट, पंडित ओंकारलाल जी जो थे उनके फादर सिंगर थे, देवीलाल भैया बहुत अच्छे सिंगर थे. बट गुरुजी ने डांस और पखावज बकायदा सीखी, सुंदर प्रसाद जी से डांस सीखा जयपुर घराने का, फिर उसके बाद में उन्होंने देवीलाल भैया से, तो पहले गुरु तो अपने देवीलाल भैया को ही मानते थे,
फिर पुरुषोत्तम दास जी से उन्होंने बखावत सीखी। फिर एक बात तो मान के चलिए, सीखते तो हम भी हैं सब कुछ, कहीं ना कहीं तो एक ईश्वर भी कुछ देता है आपको। वो सारी चीजें उनके पास थी, उनके गुरुओं ने उनको वो खोला उनका पट, और वो जब पट खुला तो वो बहने लगा। इतने मेरे मेरे जहन में एक और किस्सा बहुत खूबसूरत है। हमारी क्लास चल रही थी, अचानक एक बहुत सुंदर लेडी हमारी क्लास में एंट्री की। मैं नहीं जानती थी उस लेडी को, क्योंकि मैं यंग थी और शायद इतना ज्यादा इंट्रोड्यूस नहीं हुई थी आर्टिस्टों से। तो गुरुजी खड़े हो गए और जाके उनके पैर छुए उन्होंने उस लेडी के। वेरी ब्यूटिफुल वुमन शी वॉज, एंड यू नो हु आई एम टॉकिंग अबाउट इज इंद्रायणी रहमान जी। इंद्रायणी रहमान जी भरतनाट्यम की बहुत अच्छी डांसर थी। तो जब भरत उन्होंने इंद्रायणी रहमान जी ने जब गुरुजी को पहली बार देखा डांस करते हुए, देवीलाल भैया जी जब करवा रहे थे उनको, तो उन्होंने कहा ये बच्चा मेरा हुआ। उसके बाद उन्होंने देवीलाल भैया और पंडित दुर्गालाल जी मेरे गुरुजी के साथ में पूरे ऑल ओवर यूरोप में और यूके में टूर किया, जगह जगह पे। तो मेरे गुरुजी वॉज इंट्रोड्यूस टू यूरोप एंड यूके इन हिज टीन्स। दिस आई एम टॉकिंग व्हेन आई वॉज नॉट विद हिम। तो उनके टीन्स में वो उनको इंद्रायणी रहमान जो है पूरे ऑल ओवर प्रोग्राम कराने ले गई, क्योंकि शी वॉज सो इम्प्रेस टू सी हिज, शी यूज टू से ऐसे लगता है इलेक्ट्रीफाइंग डांस हो रहा है इस बच्चे में। और मैंने अपनी आंखों से बहुत सारी चीजें देखी हुई है कि गुरुजी कभी थकते ही नहीं थे। गुरुजी भूल जाते थे कि एक थकावट नाम की एक चीज होती है, उनको याद ही नहीं रहता था कि क्या टाइम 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 जोन ही नहीं समझ आता था उनको। शुरू हुए तो शुरू ही हो गए फिर। और वो सारी चीजें एक दो बार हमारे साथ भी हुई, तो ये किस्सा मैंने बहुत बार ही सुनाया है, मेरे सारे स्टूडेंट्स इस बात को जानते हैं, मेरी फिल्म में भी मैंने सुनाया हुआ है। मैं आप बच्चों से भी ये किस्सा भी शेयर करती हूँ, वो किस्सा बड़ा खूबसूरत है। अशोक जी ज्यादा टाइम तो नहीं हो रहा ना? नहीं, हम लोग बस प्रेजेंटेशन शुरू करेंगे, एक मिनट लेती हूँ बस, सिर्फ एक मिनट। तो ये किस्सा ऐसा है कि गुरुजी ने हमें कहा कि चलो आप रियाज करो, मैं नीचे से होकर आता हूँ। तो वो हमारे भारतीय कला केंद्र में क्लास होती थी, तो हम मैं हरीश तनिल और राखी हम तत्कार लगा रहे हैं, क्योंकि मेरे को आवाज नीचे आती रहनी चाहिए, मैं नीचे खड़ा हूँ। तो चले गए गुरुजी, तो नीचे उनको कोई अपने कोई आर्टिस्ट फ्रेंड मिल गए होंगे। तो गुरुजी ने गाड़ी उठाई तो गुरुजी चले गए और हम लोग तत्कार कर रहे हैं। तो क्लास खत्म होती थी 2 बजे, 3 बज गए, 4 बज गए, गुरुजी ऊपर ही नहीं आए और हमें डर लग रहा है गुरुजी नीचे खड़े, हम तत्कार बंद करेंगे तो झाड़ पड़ेगी। अचानक 4:30 बजे दरवाजा खुला दौड़ करके, एंड ही वॉज लुकिंग एट 4 of us। और पहले तो हमें बहुत डांटा भी कि तुम लोग पागल हो, अभी तक डांस कर रहे हो, बैठो नीचे। घुंघरू उतारे और हम सब लोगों की ऐसे हालत, पसीना पसीना पूरा, मतलब बुरी हालत हमारी डांस करके, 2.5-3 घंटे से हम तत्कार कर रहे थे। उसके बाद पहले डांटा, फिर बहुत प्यार से, एंड ही स्टार्टेड क्राइंग आल्सो। और फिर हमें बंगाली मार्केट ले गए, वहां पे रसमलाई खिलाई और फिर प्यार से बात भी करने लगे, फिर डांटने भी लगे। कभी ऐसा, मैं भी इंसान हूँ, मुझसे भी गलतियां होती हैं, ऐसा कभी नहीं करना कि ऐसे लगे रहो पागलों की तरह। तो दैट वाज आल्सो हिज वे ऑफ शोइंग लव एंड अफेक्शन। ही वाज अ वेरी वेरी अफेक्शनेट पर्सन, यू नो। यस, ब्यूटीफुली सेड उमा जी। मतलब इट्स लाइक अ फिल्म, इट्स लाइक अ स्टोरी व्हेन यू टॉक अबाउट हिम, देयर इज सो मच ऑफ अ पैशन। मुझे, हम इसके पहले कि उनका शुरू करें, मैं आपको सिर्फ शेयर करूंगा, करीब 32-33 साल पहले जब मैंने स्पिक मैके ज्वाइन किया था, उस वक्त मतलब उस वक्त क्या था कि हम आर्टिस्ट के साथ में एक कोई वॉलंटियर ट्रैवल करता था, तो वी शुड ट्रैवल जब उनका सर्किट होता था। तो मैंने, आई वॉज वेरी फॉर्चुनेट कि मैंने पंडित दुर्गालाल जी के साथ में 4 chapters ट्रैवल किया। अब मुझे आई ट्रेवल्ड, वो दिल्ली से कोटा आए थे ट्रेन से, फिर यहाँ से हम लोग बाय कार वी वेंट टू अजमेर, ब्यावर एंड जयपुर। तो मुझे बहुत अच्छे से अभी तक जहन में है कुछ जो बहुत चीजें जो हमेशा मेरे अंदर रह गई उस वक्त की देखी हुई। उनका डांस मतलब इट वाज लाइक अ
फ्लूइड और अब जब मैं थोड़ा बहुत समझ पाया हूँ इतना देख करके, तो उनका जो आपने कहा ना वो प्योर डांस का, उनको सब लोग बोलते थे कि वो प्योर डांस के, यू नो ही वाज़ अ प्रिंस एंड ही वाज़ ही शुड डू दैट, तो सबसे बड़ी बात ये थी कि उनका प्योर डांस बिल्कुल एक लैंग्वेज था, उनका तत्कार एक लैंग्वेज था, उनका हर मूवमेंट प्योर डांस में, उनकी पढ़ाई अपने आप में एक आर्ट फॉर्म थी, तो वो पूरा मतलब इतना फ्लूइड था, मैंने इतना मैस्कुलिन येट सो ब्यूटीफुल, आई मीन या वेरी वेरी रिच, तो बस एक पर्सन जिन्होंने, आप सोचिए ना 42 की एज में ही पास्ड अवे, 42 की एज में उनको इतना नाम था, उन्होंने वर्ल्ड की कोई सिटी नहीं थी जहां परफॉर्म नहीं किया था, फिर वो टाइम कि एक पैर उनका ट्रेन में होता था, एक पैर या प्लेन में होता था, एक नीचे होता था, मैराथन चलता था उनका प्रोग्राम, ही वाज सो रिनाउंड डांसर, ये भी प्रश्न कहीं ईश्वर को पता था कि टाइम कम है, इसलिए यू नो सारी चीजें जल्दी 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 यू नो, और वो जो गाड़ी भी चलाते थे ना अशोक जी, इतनी फास्ट ड्राइविंग करते थे, इतनी फास्ट ड्राइविंग करते थे कि डर लगता था, आई थिंक ही वाज ऑल द टाइम इन ए फुल स्पीड मोड इन एवरी एस्पेक्ट ऑफ लाइफ, वेरी वेरी, वो चले भी इतनी जल्दी गए, सो आई थिंक उमा जी हैज shared some very very beautiful recordings of him, aur Umaji with your ijazat hum unko dikhana chahenge bachchon ko, aur bahut hi we will, you are all children very very privileged ki aap unki kuch wo compositions dekhenge, wo recordings dekhenge jo aapko waise shayad dekhne ko nahi milti, and Umaji has been very kind to speak Macay and to all of us to have shared that. Thank you very much, Ashok ji. I love ki sab bachche dekhein. Yeah. Abhishek, can we start the recording, please? Bahut maza aaya, Ashok ji. Thank you very much. Thank you. Thank you.
मार गोता नाग जी के पास तब तब पहुंच गए नाग
नागनियों से कहने लगे, उठाओ नाग देव को, नागनी ये चमक उठी तुम बाल गोपाल लाला, हम गुआते तरस तुम पर, हंसते हंसते कृष्ण बोले, नाग नाथन आयु में नाग जी जब उठ के देखे, क्रोध से मारी भूका सनन नन पुकार की, जब गूंज ध्वनि छा गई, कृष्ण जी जब नील वर्णन भय लगे तो युद्ध कर, झटक झट झट पट कपट पट नाग जी को नाथ लियो, नाथ के जब खींच कर ले आई जमुना धार में, लागे सांवरे गोपाल लाला, थर र र र र नागनिया कांप उठी चरण न न न, प्रभु के विनती करियो कहने लगे, सुहाग लाला नागनियों की तेर सुन कर, नाग जी को दे दियो भूमि ब्रिज में धूम मच गए, कृष्ण जय जय कार मच गए, नंद बाबा मगन भई जब माशोदा करत आरती, मोतियन के थाल भर भर देत नारायण को, गुण प्रभु के गाय गाय कर नाचे नाचे मगन भई, छल बल काली दे में कूद गए, मार गोता नाग जी के पास जब तब पहुंच गए, नागनियों से कहने लगे, उठाओ नाग देव को, नागनी चमक उठी तुम हो बाल गोपाल लाला, हमको आते तरस तुम पर, हंसते हंसते कृष्ण बोले, नाग नाथन आयु में नाग जी जब उठ के देखे, क्रोध से मारे हुआ सनन ननन गूंज ध्वनि छा गई, कृष्ण जी जब नील वर्णन भय लगे तो युद्ध कर, पटक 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 पट पट नाग जी को नागनी यो नाथ की जब खींच कर ले आई जमुना धार में, नन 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 पर चरण नन धर नाजिक जी नाजिक जी के जगह प्रभु के विनती करम कहने लगी, अब जानू तुम कृष्ण अवतार करू, हमको दे सुहाग ला, नागनियों की तेर सुनकर नाग जी को दे दियो, भूमि ब्रज में धूम मच गई, कृष्ण जय जय कार मच गई, नंद बाबा मगन भय जब माँ यशोदा करत आरती, मोतियन के थाल भर भर देत नारायण को, गुण प्रभु के गाय गाय कर नाच नाच मगन भय भय मगन भय भय मगन भय भय नारायण, जब मगन भय भय मगन भय भय मगन भय भय नारायण, जब Thank you.
बस एक चीज कर रहा हूं मैं आप साथ में तक धरे करे लगे तेरे सुन सुन दिनदार के दिनदार था क्या बात इसके बाद में आप चक्कर गिन लीजिए ये एंड ये सब चीजें हिस्ट्री क्रिएट कर देते हैं ये लोग एंड थैंक यू वेरी मच अशोक जी आई होप ऑल द चिल्ड्रन लर्न इट जस्ट इमेजिन कितना रियाज रहा होगा इस तरह की परफॉर्मेंस ये कितना ब्यूटीफुल इट वाज थैंक यू वेरी मच हमारा तो बहुत सौभाग्य रहा दीदी कि हम आपकी वजह से आज इतना मतलब तूफान कितना खूबसूरत हो सकता है कितना लय में हो सकता है उसकी परिकल्पना भी नहीं थी और इस पीढ़ी को ये देखने को मिला हमें आपके माध्यम से ये देखने को मिला और मतलब शब्द नहीं होते हैं और आप तो आपका तो मतलब आपके गुरु ऐसे रहे हम आपको साक्षात देख पाए तो कहीं ना कहीं ईश्वर ने हमको वहां तक पहुंचाया उनसे मिलाया आपके माध्यम से यही हमारे लिए बहुत सौभाग्य अभिनंदन है दीदी अभिनंदन है अभिनंदन सबको बहुत बहुत थैंक यू अशोक भैया थैंक यू स्पिक मैके एक छोटे छोटे से शहरों में हम जैसे लोग बैठे हैं जो एक प्रयास कर रहे हैं कि आज की पीढ़ी ऐसा कुछ सीख पाए हमारे कल्चर को आगे ले जा पाए तो आप तक हम पहुंच पाते हैं स्पिक मैके के माध्यम से ये बच्चे ये सब देख पाते हैं उसके लिए स्पिक मैके के हम हमेशा से आभारी रहेंगे थैंक यू कैलाश भैया अशोक भैया अगेन थैंक यू वेरी मच स्पिक मैके मेरे पूरे शहर के बहन मतलब उनकी तरफ से मैं आपको बहुत धन्यवाद करती हूँ और दीदी को चरण स्पर्श थैंक यू अशोक जी थैंक यू